अस्सलामुअलैकुम। तो आज देखिए मेरे पास एक छोटा सा 4440 वाला एम्पलीफायर आया हुआ है। तो इसमें मैं साथ ही साथ प्रॉब्लम भी बता देता हूँ कि एक स्पीकर में आवाज़ ठीक है और दूसरे स्पीकर में बहुत कम आवाज़ है। तो चलिए बजा भी देते हैं आप लोगों के सामने। देखिए स्पीकर लगा हुआ है। तो जो भी है आप लोगों के सामने है, तो आवाज़ को सुनिए किस में आवाज़ कम है और किस में ज़्यादा है, और कम वाले को हमें रिपेयर करना है और सही करना है। तो कम वाले को हम किस तरह से आवाज़ बढ़ाएंगे, तो चलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और समझिए। यहाँ पर आप लोगों को ही ध्यान देना है किस में आवाज़ ज़्यादा है और किस में कम है। तो देखिए आवाज़ भी बढ़ा रहे हैं। तो मेरे ख्याल से इसमें आवाज़ ठीक ठाक होगा, क्योंकि रिकॉर्ड करते समय मुझे पता नहीं चलता कि कौन सा स्पीकर में लगाए, इतना ध्यान नहीं दे सके। लेकिन आप लोग ध्यान से ज़रूर देखें। तो चलिए दूसरे स्पीकर को भी बजा कर दिखा रहे हैं। मेरे ख्याल से अभी जो हम लगा रहे हैं इसी में आवाज़ कम है। तो आप लोग सुन रहे होंगे। तो देखिए यहाँ पर बीच वाला वॉल्यूम जो है ये भी टूटा हुआ है, क्योंकि मेरे ख्याल से ये कहीं से गिर गया है ऊपर से, इसीलिए ये टूट फाट गया है। तो चलिए हम इसको फटाफट खोलते हैं और देखते हैं इसका फॉल्ट कहाँ पे है, इसमें क्या दिक्कत है, किस वजह से स्पीकर एक कमज़ोर हो गया है। तो देखिए यहाँ पर हमने इसे खोल लिया है। तो खोलने के साथ साथ इसके अंदर जो 4440 वाला छोटा सा बोर्ड है, इसको भी खोलकर बाहर निकालना पड़ेगा, इसलिए कि शायद उसी में फॉल्ट हो, गिरने की वजह से कहीं टूट गया हो कोई प्रिंट। और ये मेरे हाथ में जो अभी रेड और पीला कलर का है, लाल और पीला, ये 12 वोल्ट का स्विच सप्लाई है। तो यहाँ पर देखिए ये इसको दोनों को लपेट कर बजाने वाला बजा रहा होगा, लेकिन नहीं बज रहा था तो मेरे पास लेकर आया। तो सबसे पहले इसको अच्छी तरह से ऊपर से ही देख लेना है, कहीं कुछ टूटा उटा हुआ तो नहीं है, उसी वजह से ये बीमारी फॉल्ट उत्पन्न है। तो यहाँ पर देखिए हम चेक कर रहे हैं, ये तो बिल्कुल हर जगह जुड़ा हुआ नज़र आ रहा है। देखिए यहाँ पर सब कुछ जुड़ा हुआ है। ये जो वायर एक टूटा हुआ है ये ग्राउंड के लिए है, क्योंकि इस तरह का ग्राउंड और उसमें कई बार जुड़ा हुआ है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं, जोड़ भी सकते हैं, अगर नहीं जोड़ते तो भी कोई दिक्कत नहीं। तो देखिए यहाँ पर जो है हम इस जगह चिमटा लगाते हैं तो बहुत बेहतरीन ऑडियो मिल रहा है, लेकिन स्पीकर में आवाज़ कम है। तो आखिर आवाज़ क्यों कम है, तो यहाँ से हमको बिल्कुल इसी वायर के हिसाब से बिल्कुल वॉल्यूम के पास आना है। तो देखिए यहाँ वॉल्यूम के साथ 2 वायर लगा हुआ है, एक सफ़ेद कलर का और एक ब्लू कलर का। तो इसमें सफ़ेद कलर का, तो इस वॉल्यूम के ऊपर
ये सफ़ेद कलर का वायर देखिए यहाँ पर टूटा हुआ है। तो इस वायर को बिल्कुल अच्छी तरह से यहाँ पे जोड़ देना है ताकि फिर से दोबारा ये बीमारी ना आ जाए। तो मेरे ख्याल से ये गिर गया था तो उसी वजह से ये वायर भी टूट गया होगा, लेकिन हम यहाँ जो हाथ से देख रहे थे हटा कर तो उस जगह पता नहीं चला कि टूटा हुआ है, लेकिन ऑडियो चेक करते हुए जब हम यहाँ तक आए तब जाकर पता चला कि यहाँ पर वायर टूटा हुआ है। तो चलिए यहाँ पर जोड़ते हैं। जोड़ लेने के बाद देखिए यहाँ पर मेरा ये एम्पलीफायर चालू है। तो आप लोग सुन रहे होंगे आवाज़ फ्रेश आ गया होगा। तो चलिए इस वॉल्यूम को भी बदलते हैं। तो इस वॉल्यूम को हमने खोल लिया है और इस वॉल्यूम के ऊपर जो वायर लगा हुआ है तो यहाँ पर देखिए ये वॉल्यूम जो मेरे पास है ये 100K का है। तो ज़्यादा बेहतर है कि 100K का ही लगा दे तो अच्छा है। वैसे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं लेकिन सेम चीज़ लगाने से अच्छा रहता है। तो चलिए यहाँ पर जिस तरह से उसमें लगा हुआ था बिल्कुल उसी तरह से इसमें सेट कर देना है। तो इसके साथ यहाँ पर एक PF भी कनेक्ट है। देखिए यहाँ पर जिस साइड में हम सोल्डिंग कर रहे हैं बिल्कुल उसी साइड में आप लोगों को भी करना है। बिल्कुल इसी साइड में करना है जिस तरफ हम कर रहे हैं। अगर ये सब काम करते दौरान अगर मैं कुछ गलती कर रहा हूँ तो आप लोग कमेंट में ज़रूर रास्ता दिखाएं और सही सुझाव दें। तो चलिए यहाँ पर PF को हमने कनेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पर तो देखिए यहाँ पर वाइट कलर का पहले नंबर पे और एक दूसरा वायर है जो वो बीच पे लगेगा। तो देखिए इसके टांग को भी थोड़ा सा मोड़ लेना है, इसलिए कि नीचे भी एक बोर्ड लगा हुआ है, उसमें टच होने के बाद दिक्कत आ सकती है। इसीलिए सावधानी के साथ हर एक काम को करें। तो चलिए यहाँ पर इस बल्ब को फटाफट हम सेट कर लेते हैं, उसके बाद आगे दूसरे काम की तरफ चलेंगे। तो चलिए यहाँ पर इस नट को फटाफट कसते हैं। तो देखिए यहाँ पर वॉल्यूम भी मेरा टाइट हो चुका है। तो अब यहाँ पर साथ ही साथ एक स्विच भी
इसका टूटा हुआ है स्विच भी लगा लेंगे। तो चलिए यहाँ पर एक बार सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरे ख्याल से कहीं कुछ सट रहा होगा। तो यहाँ पर जो हम बजा रहे हैं तो आप ही लोगों को सुनना है, मेरे पास तो आवाज़ ही नहीं आ रही है तो हम सुने कैसे। लेकिन आप लोगों को मैं दिखाना चाहता हूँ और सुनाना चाहता हूँ, और आप लोग सुनकर इस तरह का बाजा आप लोगों के पास अगर आए तो आप लोग भी रिपेयर कर सकते हैं। और अगर कुछ लोग घर में भी रिपेयर करते हैं तो आप लोग भी देख कर इसे आप लोग भी सही कर सकते हैं। तो मैं आज यहाँ पर 3 दिन के बाद वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए कि मैं किसी मजबूरी के बिना पर मैं दुकान नहीं खोल सका था। इसीलिए मैं आप लोगों से फिर से कहना चाहता हूँ कि मैं अब रेगुलर वीडियो बनाता रहूँगा। तो आप लोग वीडियो के साथ हर दिन बने रहें और वीडियो का आनंद भी लें। तो देखिए यहाँ पर अब बारी है स्विच लगाने का। तो देखिए यहाँ पर 3 फुट्टी वाला मेरे पास स्विच है, क्योंकि 2 वाला नहीं था इसीलिए हम इसी को लगाते हैं। और इसमें एक वायर को बीच में जोड़ना है और दूसरे को आप किसी साइड में भी जोड़ सकते हैं, क्योंकि दोनों तरफ इसका करंट ऑन हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर लाल वाला जो तार है तो उसको हमने ऊपर वाले हिस्से पे लगाया है, और पीले कलर का जो है उसको हम बीच वाले पे जोड़ लेते हैं। तो जोड़ लेने के बाद एक बार ऑन ऑफ करके भी आप लोगों को दिखाएंगे। तो चलिए यहाँ पर देखिए सब कुछ मेरा कंप्लीट हो गया है, और एक बार फिर से आप लोगों को चेक करके दिखा रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर अब हम इसको फिट कर लिए हैं और आप लोगों को लास्ट में दिखा रहे हैं। तो आप लोगों से मैं फिर से एक बार कहना चाहता हूँ कि जो लोग नए जुड़ रहे हैं उनसे मैं कहना चाहता हूँ कि एक बार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आप लोगों तक वीडियो पहुँचे और आप लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए आज बस यहीं तक, कल फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज़, थैंक यू, शुक्रिया।